students and learners. So we were discussing about MEMS and microsystem in the previous series of lectures. I am Neha Sharma, assistant professor at Department of Electronics and Communication Engineering at Engineering College Halawad. So in the previous series of lectures we have discussed about the MEMS and about this diagram and all the components in it. Now moving on to the next, we'll discuss about the components of a microsystem. So component of a microsystem basically comprise of your sensor, actuator and a processing unit along with the power supply. So what it is like, suppose again I'll take the example of your fire alarm system. Okay, so one sensor is there which will sense the increase in temperature. This information is sent to the processing unit. This processing unit is connected to power supply, means this is in on state always. Okay, so it is sent to the processing unit and then it will decide like continuously through this sensor the temperature reading and all it is coming, and when it is say okay this is an alarming situation, then through actuator our sprinkler is connected. Okay, our sprinkler is connected. So by this thing the output can be in the form of this sprinkler. Okay, and when once it is said okay the temperature comes in control, then again the information is sent and the sprinkler will stop working. Actuator is anything which is in moving state. Okay, so this is a basic component of your microsystem. Moving on to the next are the application of MEMS. So there are like variety of industries where your MEMS are used. Some of them are listed here, like your aircraft industry. Okay, automotive ka to humne example dekha tha, whenever you are using very high end cars to uske andar jitne bhi sensors aur jitne bhi microchips lagi hoti hain they use MEMS. Chemical clinic and pharmaceutical industry, automation industry and manufacturing sectors, defense and space applications, environmental, communication, health science, for example the pacemakers. Okay, hearing aids are also one of them. Now to there is a very nice research is going on in drug delivery system. Okay, so in this what is there ki without you know whenever you have to put some injection in it to pierce karna padta hai body pe and it is very painful process for some people. तो उसके इसके लिए किया है कि वी आर यू नो मेकिंग दैट ड्रग इन टू वे जो भी उसका सब्सटेंस है वो इतना हम लोग माइक्रो नैनो लेवल पे जाके वो बना रहे हैं कि दैट इट विल स्लोली इंट्रोड्यूस इन टू योर स्किन एंड देर इज़ नो नीड फॉर यू नो पियर्सिंग योर बॉडी एंड ऑल दैट. सो सच थिंग्स आर देयर इन ड्रग डिलीवरी सिस्टम एंड इट इज़ अंडर गुड रिसर्च. कंप्यूटिंग, डेटा स्टोरेज डिवाइसेज, प्रिंटिंग हेड्स and then consumer products. So these are some of the examples of your MEMS. And now we are discussing one very important aspect of MEMS is packaging. Okay, MEMS ka chip humne bana liya. Okay, components humne uske andar design kar liye. Acha fabrication ki agar main baat karu to humne jaise previously dekha tha micro machining. तो जो फैब्रिकेशन के स्टेप्स हमने आईसी फैब्रिकेशन में पढ़े थे, लिथोग्राफी, एचिंग, केमिकल वेपर डिपोजिशन, मेटलाइजेशन, प्लानराइजेशन एक्सेट्रा, वो सारे के सारे मेम्स के मैन्युफैक्चरिंग में भी यूज़ होते हैं. सो देर इज़ नॉट मच डिफरेंस. देर आर फ्यू टेक्निक्स लाइक लीगा टेक्निक हो गया या सेक्रीफिशियल टेक्निक हो गया, वो थोड़े से दो तीन टेक्निक्स हैं जो कि अलग हैं मेम्स के लिए. अदरवाइज इट इज़ ऑलमोस्ट सेम फॉर योर फैब्रिकेशन. ओके, सो मैम्स पैकेजिंग में चलते हैं. तो जो मैंने कंटेंट लिया है इस वीडियो में, इट इज़ थ्रू दिस पेपर ऑफ इंट्रोडक्शन टू मैम्स पैकेजिंग. यू कैन गो थ्रू दिस पेपर इफ़ यू वांट टू रीड इन डिटेल. आई हैव टेकन वेरी एंड अपार्ट फ्रॉम दैट तो मैम्स के जो बुक है बाय महालिक, दैट इज़ स्टैंडर्ड बुक. ओके, सो पैकेजिंग की बात करते तो पैकेजिंग है क्या पहले? तो वैन यू आर प्रोटेक्टिंग योर चिप बेसिकली फ्रॉम द आउटसाइड. तो आउटसाइड से बाहर कंटेमिनेशन ना हो, मॉइस्चर उस पर नहीं जाए, तो ये सब चीज़ों से प्रोटेक्ट करने के लिए जो भी हम कवरिंग वगैरह करते हैं उस पर, दैट इज़ योर पैकेजिंग.
So what are the criteria for your packaging? So it should be good isolation between your non-sensing and sensing area of the devices. There must not be any hindrance of the driving action, such as tilting, twisting, rotating, sliding or vibrating. Efficient coupling at the link junction, anchor areas and reliability issues due to the following reasons can be there. Ke, in unreliability regions, matlab ko jo bhi bahar se contamination aa raha hai, fusing, sticking, clamping, ye sare reasons inki wajah se ho sakta hai. Now let me discuss one thing, okay? Ki humne yahan pe bola tha, we are making your actuators jo hai, एक्चुएटर्स भी बेसिकली हम मेम्स डिवाइसेस में बनाते हैं. तो एक्चुएटर्स में क्या होगा हमारा, वेन एवर देर इज़ सम मूवमेंट इज़ एसोसिएटेड विद इट. अब मूवमेंट की अगर मैं बात करूँ तो आई विल टेक एन एग्जांपल ऑफ ए डायफ्राम. ओके, एक डायफ्राम का एग्जांपल लेती हूँ. अब डायफ्राम क्या है, उसको मैं एनालॉगस करूँ. आई गिव यू वन एग्जाम्पल. जैसे वी हैव सीन इन अम्यूजमेंट पार्क्स, ट्रम्पोलिन रहता है ना, बीच में एक रबर का मेम्ब्रेन रहता है एंड इट इज़ कनेक्टेड विद स्ट्रिंग्स और जनरली लोग आके इस पे ऐसे जंप करते हैं. तो वेन एवर दे जंप, इसके साथ ये भी हमारा मूवमेंट करता है. दैट मूवमेंट इज़ वेरी लेस इन डिस्टेंस, बट वो धीरे धीरे मूवमेंट करता है और वाइब्रेट करता है, अगर मैं अदर टर्म्स में कहूँ तो. तो दिस इज़ अ टिपिकल एग्जाम्पल ऑफ अ डायफ्राम. अब ये डायफ्राम अगर मुझे माइक्रो लेवल पे बनाना है तो अगेन मैं आईसी प्रोसेसिंग यूज़ करके, मेम्स माइक्रो मशीनिंग करके ये मेम्स का स्ट्रक्चर अपने सिलिकन पे बनाऊंगी. ठीक है, अब ये स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, कैसा एनालॉगस होगा, उतना डिटेल में जाने की हमको कोई ज़रूरत नहीं है, बिकॉज वो सब हमारे सिलेबस में नहीं है. आई एम जस्ट गिविंग यू वन एग्जाम्पल. तो इस तरह का कोई स्ट्रक्चर है, उसके अंदर ऑफकोर्स वी हैव टू लीव सम स्पेस फॉर मोशन, है ना. ये इतना मोशन करेगा, उसके लिए मुझे उतना स्पेस चाहिए. तो जैसे जो मैंने इसके अंदर बताया, सेंसिंग एंड नॉन सेंसिंग डिवाइस, यानी कि कुछ डिवाइसेस ऐसे हैं जो मूवमेंट होगा तो उनका मूवमेंट फ्री हो, आपस में जो नॉन मूविंग वाले सब्सटेंसेस, फॉर एग्जाम्पल मैंने रजिस्टर भी बनाया उसके अंदर, तो इट शुड नॉट हिंडर बिटवीन दीज टू. दोनों के बीच में यू नो एक दूसरे का इफेक्ट नहीं होना चाहिए, इसका फ्री में मोमेंट होना चाहिए. तो ये सारी पैकेजिंग में हम इंश्योर करते हैं. ओके, सो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट, आई विल गिव यू वन सिंपल एग्जांपल ऑफ दिस आईफोन 7 प्लस. ओके, तो उसके अंदर ये दिखाया हुआ है द देर आर वेरियस कॉम्पोनेंट्स. सो यू कैन सी दिस वन ऑफ द कॉम्पोनेंट इज़ योर 6-axis एक्सेलेरोमीटर एंड जायरोस्कोप. तो जायरोस्कोप क्या है कि जैसे आपने देखा होगा कि लाइक इन आर फोन्स वन फीचर इज़ देयर कि ऑटोमेटिक रोटेशन जो होता है ना, ऑटोमेटिक रोटेशन जो होता है, तो दैट इज़ पॉसिबल ड्यू टू योर जायरोस्कोप. तो अब जायरोस्कोप एक्चुअली में क्या है, क्या डिटेल, दैट इज़ इटसेल्फ अ गुड टॉपिक. तो यू कैन गो एंड रीड अबाउट इट, देयर इज़ नो प्रॉब्लम. बट इट इज़ समथिंग लाइक दिस. ओके, लेट मी टेल यू, इट इज़ समथिंग लाइक दिस. इस तरह से उसका अलग अलग एक्सेस पे रहता है एंड वेन एवर यू मीन्स इट विल टिल्टिंग का मोशन ना, टिल्ट कितना हुआ, कितना एंगल से हुआ, वो उसको सेंस करता है एंड देन अकॉर्डिंगली योर स्क्रीन इज़ रोटेटेड, है ना. तो वो आपका जायरोस्कोप का एक एग्जाम्पल आ गया. ऐसे और भी बहुत हैं इसके अंदर, तो दिस इज़ वन ऑफ द एग्जाम्पल. तो यू कैन सी दीज स्मॉल स्मॉल चिप्स आर देयर, दीज स्मॉल मेम्स डिवाइसेज आर देयर, दीज आर एक्चुअली असेंबल्ड ऑन टू योर दिस PCB बोर्ड ऑफ योर सेल फोन. i7 का इसके अंदर एग्जाम्पल दिया हुआ है. ओके, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट. सो बेसिकली योर इलेक्ट्रॉनिक पैकेजिंग इंटरकनेक्ट्स योर चिप्स एंड अदर कॉम्पोनेंट्स इन टू योर माइक्रो सिस्टम. ओके, सो टिपिकल पैकेजिंग प्रोसेस के ये दीज इज़ ये एक फ्लो चार्ट मैंने बनाया है पैकेजिंग प्रोसेस के, स्टार्टिंग फ्रॉम द वेफर डाइसिंग, डाई बॉन्डिंग, इंटरकनेक्ट्स, एनकैप्सुलेशन एंड पैकेज सीलिंग. तो वेफर डाइसिंग तो मतलब द थिकनेस ऑफ द मेम्स बॉन्डेड वेफर विल बी ऑफ द ऑर्डर ऑफ 2-3 स्टैंडर्ड वेफर थिकनेस. सो सूटेबल स्क्रिबिंग एंड डाइसिंग हैज़ टू बी डेवलप्ड, मतलब उसके पार्ट्स करना इज़ बेसिकली द डाइसिंग.
नेक्स्ट वन इज़ योर डाई बाउंडिंग. सो डाई बाउंडिंग में क्या हो रहा है बेसिकली कि जो भी आपका चिप है उसको हम डाई के ऊपर एक्चुअली वी आर माउंटिंग दैट थिंग. ओके सो सब्सिक्वेंट टू डाइसिंग ऑफ द वेफर ईच इंडिविजुअल डाई इज माउंटेड इनसाइड अ पैकेज एंड बॉन्डेड ऑन टू प्लेटफॉर्म मेड अप ऑफ मेटल और सेरामिक. ठीक है. केयरफुल कंसिडरेशन मस्ट बी गिवन टू द डाई बॉन्डिंग बिकॉज इट स्ट्रांगली इन्फ्लुएंसेज योर थर्मल मैनेजमेंट एंड स्ट्रेस आइसोलेशन. सो डाई अटैच प्रोसेस एम्प्लॉयज मेटल अलॉयज और ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक एडिसिव्स एज इंटरमीडिएट बॉन्डिंग लेयर्स. ठीक है. जो हमारा मेन प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म के ऊपर हमारे डाई का जो भी स्टिकिंग प्रोसेस रहेगा वो हमारा डाई बॉन्डिंग में आता है. वी हैव टू कंसिडर के भाई उस पर ज़्यादा स्ट्रेस नहीं होना चाहिए, वो एडहेसिव इतना वीक नहीं होना चाहिए. अगर ज़्यादा स्ट्रेस होगा तो वो बॉन्ड टूट भी सकता है. एंड वी हैव टू बी वेरी मच केयरफुल अबाउट द मिसमैच इन कोफिशंट्स ऑफ थर्मल एक्सपेंशन विद योर ग्लास और सिलिकन. ओके दैट मे लीड टू सम क्रैक्स और एंड ऑल दैट. ओके नेक्स्ट इज़ योर वायर बॉन्डिंग. ठीक है. अब फाइनल यू कैन सी इन दिस एग्जाम्पल हेयर के वायर बॉन्डिंग इज़ अ पॉपुलर टेक्निक और टू इलेक्ट्रिकली कनेक्ट द डाई टू द पैकेज. द फ्री एंड्स ऑफ द एल्यूमिनियम और गोल्ड वायर फ्रॉम रेजिस्टेंस कॉन्टेक्ट टू द एल्यूमिनियम बॉन्ड पैड्स ऑन द डाई एंड टू द पैकेज लीड्स. यू कैन सी हेयर ये डाई का इन्वर्ट मतलब मैंने उसको उल्टा किया हुआ है तो ये सारे जो इसके इंटरकनेक्ट्स हैं दिस आर आउटसाइड. ये इसका फ्रंट व्यू है एंड दिस इज़ योर ग्लास एनकैप्सुलेशन. ये वाला इसके ऊपर आ जाएगा लाइक दिस तो उसको ग्लास से कवर कर देगा. यू कैन सी हियर इन दिस डायग्राम ये जो साइड में ऐसे ऐसे जो भी स्ट्रक्चर बना हुआ है दिस इज़ योर वायर बॉन्डिंग कनेक्शन के लिए है ना. जनरली वायर बॉन्डिंग इज़ नथिंग बट सिंपली योर कनेक्शन. ठीक है. अब ये एल्यूमिनियम के हो सकते हैं, गोल्ड के हो सकते हैं. मैक्सिमम केसेस में वी टेक इट गोल्ड क्योंकि कंडक्टिविटी अच्छा है उसका. ओके मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट इज पैकेजिंग. अब सब कुछ हो गया फाइनली, उसको पैकेज करना है, कवर करना है. सो इट कैन बी ऑफ थ्री मटेरियल्स. प्लास्टिक का पैकेजिंग कर सकते हैं, सेरामिक का कर सकते हैं एंड मेटल का कर सकते हैं. तो यू कैन सी इन दिस एग्जाम्पल हेयर है ना. ये एग्जाम्पल टिपिकल एक प्लेटफॉर्म लिया हुआ है. प्लेटफॉर्म के दिस प्लेटफॉर्म कैन बी ऑफ योर लाइक ऑफ दीज थ्री है ना. इसके ऊपर दिस एडेसिव हमने लगाया है दिस ब्लू इन कलर एंड उसके ऊपर मेम्स डाई है. तो ये एडेसिव से एडेसिव के ऊपर जो हमने मेम्स लगाया है इसको हम लोग डाई बॉन्डिंग बोल रहे हैं और जो इसको वायर से कनेक्ट किया है उसको हम वायर बॉन्डिंग बोल रहे हैं. यू कैन सी हियर ऑन दिस प्लेटफॉर्म थ्रू दिस सोल्डरिंग ऑल्सो वी कैन पुट. एंड नेक्स्ट इज द एग्जाम्पल ऑफ योर फाइनल पैकेज्ड. यू कैन सी अ मेम्स प्रोडक्ट विद एन एसिक एंड अ केप्ड मेम्स डिवाइसेस वायर बॉन्डेड इनटू अ पैकेज. ओके सो दिस इज फॉर टुडे. थैंक यू.